ରୋଗୀଟିଏ ହୁଅ ମାନେ ଗୋଟେ ଭିକାରୀ ପରି ମାଉସୀ ଘରକୁ ଯାଅ, ତେଣୁ ସିଏ ଭଲ ପାଇଲେ ମୋର, ମତେ ଭଲ ନ ପାଇଲେ ମୋର। ଯଦି ମୁଁ ଆଶା ନେଇକି ଯାଇଥିବି ମତେ ବହୁତ ଭଲ ପାଇବେ, ତାହେଲେ ମୋ ମନରେ ଦୁଃଖ ହବ। ତେଣୁ କିଛି ଆଶା ରଖ ନାହିଁ, କୌଣସି ପ୍ରକାରର ଆଶା ରଖ ନାହିଁ। ଯଦି ଆଶା ରଖିବ ସେଇ ଜାଲରେ ରାନ୍ଧି ହବ। ଠିକ, ଧନ୍ୟବାଦ। ଗୋଟେ ବହିରେ ଲେଖା ହେଇଛି ଯେ ଜଣେ ଶିକ୍ଷକ ସ୍ଥିତ ପ୍ରଜ୍ଞ ହବା ଉଚିତ ବା ଯୋଗୀଟି ହବା ଉଚିତ, ଆର ଅର୍ଥ ଖାଲି ସେତିକି କହିଦିଅନ୍ତୁ, ମୋର ପ୍ରଶ୍ନ ଶେଷ ହବ। ଶିକ୍ଷକ ମାନେ ଗୁରୁ, ଶିକ୍ଷକ ମାନେ ଗୁରୁ। ଆମେ ଶିକ୍ଷକ କାହିଁକି, ପ୍ରତ୍ୟେକ ବାପା ମା ଶିକ୍ଷକ ସମସ୍ତେ ଗୋଟେ ମନଟା ସ୍ଥିତପ୍ରଜ୍ଞ ହବା ଉଚିତ। ମନ ତ ସମସ୍ତଙ୍କର ଅଛି, ଗୋଟେ ଶିକ୍ଷକର ବି ଅଛି। ଯଦି ଶିକ୍ଷକଟି ସ୍ଥିତପ୍ରଜ୍ଞ ହବା ଉଚିତ ବୋଲି ଆମେ କହିବା, ତାର ଅର୍ଥ ଗୋଟେ ସାଇକେଲ ଦୋକାନୀ ସ୍ଥିତପ୍ରଜ୍ଞ ହବା ଉଚିତ ନୁହଁ, ଆଉ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଯିଏ ମାଛ ଧରୁଛି ସେ ସ୍ଥିତପ୍ରଜ୍ଞ ହବା ଉଚିତ ନୁହଁ, ଯିଏ ବସ୍ ଚଲଉଛି ସେ ସ୍ଥିତପ୍ରଜ୍ଞ ହବା ଉଚିତ ନୁହଁ। ପ୍ରତ୍ୟେକଟି ମନ ତାର ଯୋଉ ଦୁଇଟା ପୁଲିଂ ଅଛି, ଯୋଉ ସେନ୍ସ ଅର୍ଗାନ ମାନେ ତାକୁ ଟାଣୁଛନ୍ତି, ଆଉ ଗୋଟେ ପୂର୍ଣ୍ଣ ଚିନ୍ତନ ତାକୁ ଟାଣୁଛି। ସମସ୍ତଙ୍କ ମନ ଆମେ ବି ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବା ଉଚିତ, ସର୍ବେ ଭବନ୍ତୁ ସୁଖିନ ବୋଲି ଆମେ କହୁଛେ, ମାନେ ଆମେ ସେଇ ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବା ଉଚିତ, ମୋ ମନ ଯେପରି ସେଇ ପୂର୍ଣ୍ଣ ଚୈତନ୍ୟରେ ପହଞ୍ଚୁ, ଠିକ ସେହିପରି ଏ ସମସ୍ତଙ୍କ ମନ ପୂର୍ଣ୍ଣ ଚୈତନ୍ୟରେ ପହଞ୍ଚୁ, ସମସ୍ତଙ୍କ ମନ ଶୀତପ୍ରଜ୍ଞ ହଉ। ପରିବାରରେ ସ୍ତ୍ରୀଟିଏ ଶୀତପ୍ରଜ୍ଞ ହଉ, ପରିବାରରେ ସ୍ୱାମୀଟିଏ ଶୀତପ୍ରଜ୍ଞ ହଉ, ରୋଷେଇ କଲାବେଳେ ବି ଆମେ ଯଦି ଧ୍ୟାନର ସହିତ ଶୀତପ୍ରଜ୍ଞର ସହିତ ରୋଷେଇ ନ କରିବା, ସେ ତରକାରୀ ପଡ଼ିଯିବ, ନିଜ ହାତରେ ଚେଙ୍କ ଲାଗିଯିବ, ସେ ଖାଦ୍ୟ ସ୍ୱାଦ ଲାଗିବ ନାହିଁ, ଅସ୍ୱାଦ ଲାଗିବ। ତେଣୁ ପ୍ରତ୍ୟେକଟି ମନ ଶୀତପ୍ରଜ୍ଞ ହବା ଉଚିତ, ଏବଂ ଶିକ୍ଷକଙ୍କର ଏଇଟା ଗୁରୁ ଦାୟିତ୍ୱ। ଏଥିପାଇଁ ଶିକ୍ଷକ ବା ଗୁରୁ ଯିଏ ଅନ୍ୟମାନଙ୍କୁ ଶିକ୍ଷା ଦଉଛନ୍ତି, ତାଙ୍କର ଗୁରୁ ଦାୟିତ୍ୱ ହଉଛି ସେମାନେ ନିଜେ ଶୀତପ୍ରଜ୍ଞ ହେବେ ଏବଂ ଅନ୍ୟମାନଙ୍କୁ ଶୀତପ୍ରଜ୍ଞ ହେବାକୁ ଶିଖେଇବେ। ଏଠି ଲର୍ଡ କୃଷ୍ଣ ହଉଛନ୍ତି ଗୁରୁ, ଲର୍ଡ କୃଷ୍ଣ ହଉଛନ୍ତି ଶିକ୍ଷକ, ଯିଏ ନିଜେ ଶୀତପ୍ରଜ୍ଞ ହେଇଛନ୍ତି ଏବଂ ଅର୍ଜୁନ ରୂପକ ଶିଷ୍ୟଙ୍କୁ ସେ ଶୀତପ୍ରଜ୍ଞ କରିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛନ୍ତି। ଅର୍ଜୁନଙ୍କ ଭିତରେ ସେ ସମ୍ଭାବନା ଅଧିକ, ଦୁର୍ଯ୍ୟୋଧନ ଭିତରେ କମ୍। ତେଣୁ ଅର୍ଜୁନ ହଉଛି ଗୋଟେ ଉପଯୁକ୍ତ ଶିଷ୍ୟ ଏବଂ ଲର୍ଡ କୃଷ୍ଣ ହଉଛନ୍ତି ଗୋଟେ ଉପଯୁକ୍ତ ଶିକ୍ଷକ, କାହିଁକି ନା ସିଏ ଶୀତପ୍ରଜ୍ଞ ହୋଇସାରିଛନ୍ତି। ତେଣୁ ସମସ୍ତେ ଶୀତପ୍ରଜ୍ଞ ହେବେ, କିନ୍ତୁ ଗୋଟେ ଶିକ୍ଷକର ଗୁରୁ ଦାୟିତ୍ୱ ହଉଛି ସେ ନିଜେ ହବା ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗେ ତାର ଶିକ୍ଷା ମାଧ୍ୟମରେ ଅନ୍ୟମାନଙ୍କୁ ଶୀତପ୍ରଜ୍ଞ କରେଇବାରେ ସାହାଯ୍ୟ କରିବେ। ଧନ୍ୟବାଦ, ଧନ୍ୟବାଦ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଆନ୍ସର, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଆନ୍ସର। ଆଜିକାର ୱେବିନାରଟା ହେଲା ସାର୍, ତ ବହୁତ ଭଲ ଭାବରେ ଏଇ ଯୋଉ ଚାପ୍ଟର 6 ଆଉ 7 କୁ ଏକ୍ସପ୍ଲେନ୍ କରିଲେ, ଆଉ ତା ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଯାହା ପ୍ରଶ୍ନ ଗୁଡ଼ିକର ଉତ୍ତର ଯେପରି ଦେଲେ, ଇଟ୍ ୱାଜ୍ ଆକ୍ଚୁଆଲି ରିଅଲି ଆପ୍ରିସିଏବଲ୍। ତେବେ ଏଣ୍ଟାୟାର ଲେକ୍ଚର ଏବଂ ଯେଉଁ ପ୍ରଶ୍ନ ଗୁଡ଼ିକ ଆସିଲା ତାକୁ ନେଇ ଆମେ ଏପରି ବୁଝିବା ସାର୍, କ'ଣ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଡାଇରେକ୍ଟଲି ଷଷ୍ଠ ଏବଂ ସପ୍ତମ ଚାପ୍ଟରକୁ ପ୍ରବେଶ କରିନାହାନ୍ତି, ସେ ପୂର୍ବର ପ୍ରଥମଠୁ ପଞ୍ଚମ ଚାପ୍ଟର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯାହା କିଛି ବି କହିଛନ୍ତି ତାକୁ ଗୋଟେ ସମରାଇଜ୍ ୱେରେ ଏକ୍ସପ୍ଲେନ୍ କରିଛନ୍ତି, ଏବଂ ସେ ଭିତରେ ଗୋଟେ ଆଉ ଗୋଟେ ନୂତନ କଥାଟି କହିଛନ୍ତି ଯେ ଆମେ ସାଧାରଣତଃ ଭାବୁ ଯେ ସାତ୍ୱିକ କର୍ମ ବନ୍ଧନରେ ପକାଏ ନାହିଁ, ସାଧାରଣତଃ ଭାବୁ, କିନ୍ତୁ ସାର୍ ଆଜି ବହୁତ ଭଲଟି କଥାଟି କହିଲେ ଯେ ଇଭେନ୍ ସାତ୍ୱିକ କର୍ମ ମଧ୍ୟ ବନ୍ଧନରେ ପକାଏ, ଇଭେନ୍ ସାତ୍ୱିକ କର୍ମ ମଧ୍ୟ ବନ୍ଧନରେ ପକାଏ। ଓକେ, ସୋ ବହୁତ ବଡ଼ ଟେକ୍ ଫ୍ରମ୍ ଦିସ୍ ଲେକ୍ଚର ଆକ୍ଚୁଆଲି, ସୋ ସେଇଟା ତ ଲାଷ୍ଟ କ୍ଲାସେସ୍କୁ ଚର୍ଚ୍ଚା କଲାବେଳେ ଏଇ ଯୋଉ ଫାଇନାଲ କନ୍କ୍ଲୁଜନ୍, କିନ୍ତୁ ଆଜିକାର ଯୋଉ ଜିନିଷଟି ସେ ଆଲୋଚନା କଲେ, ସେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଆଲୋଚନାଟାକୁ ମନ ଉପରେ କେନ୍ଦ୍ରିତ କଲେ ଏବଂ ସେ କହିଲେ ଯେ ମନ ହିଁ ସବୁକିଛି, ମନ ଯେମିତି ବ୍ୟକ୍ତିତ୍ୱ ସେମିତି।
से कहले जे बासना जहा भी हमर अछि अतीतर हो बा वर्तमान रो हो आमको सर्वदा फोकस्ड बा ध्यानटी रहिबा को पड़ हबो वर्तमान ऊपर से बहुत स्ट्रेस दे कहिचंती जे वर्तमान हेउची बहुत इंपोर्टेंट मुहूर्त कोन पे अतीतर जहा किछि भी घटिचि ताहा पर हमर कंट्रोल नाही किंतु वर्तमान जहा घटिबो बा जहा किछि भी हेबो ताहा पर हमर कंट्रोल रहिचि तेणु माइंड को बा मन को वर्तमान ऊपर फोकस रहिबा को पड़ जदि वर्तमान को जदि हमें माइंड जदि कंट्रोल करि परिला बा मनटी वर्तमान स्थिति रे स्थिर रहि परिला तेबे पूर्वर जो वासना गुडी को अछि ताहा मध्य ऑटोमेटिकली स्थिर हो जइबो कारण वर्तमान जहा किछि भी हमें अछु ताहा सब पूर्व वासना रो फाइनल एंड प्रोडक्ट वर्तमान होची पूर्वर एंड प्रोडक्ट तेणु वर्तमान जदि कंट्रोल्ड हो गला ताहाले आपण जानंतु सार बहुत बढ़िया मेसेज देले जे वर्तमान जदि कंट्रोल हो गला मन स्थिर हो गला ता अर्थ पूर्वर जो वासनाटी थिला ताहा मध्य स्थिर हो गला कारण पूर्व वासना जदि अस्थिर जदि थांता ताहाले वर्तमान केबे हेले स्थिर होइ न थांता तेणु सार बहुत बढ़िया कथाटी कहला जे कहले जे वर्तमान को जे बुझिची वर्तमान रे वर्तमान समय रे जे मन को स्थिर करि पारिची से ऑटोमेटिकली पूर्व अवस्था को मध्य स्थिर करि जाय आ ताको एक्सप्लेन करबा पई सार जो बुद्ध देवंकर जो उदाहरणटी देले जे से जो ड्रंकार्ड जे थिले मदुआ जे थिले परवर्ती अवस्था रे इतोर से जानु चंती तांकर भूलटी इतोर तांकर मनटी स्थिर होउची तेबे पूर्वरु से जहा किछि भी करथिले ता सब आपे आपे हटि गला कोन बे कालक्रमे से नूतन व्यक्तित्व रे परिणत हे गले कारण से वर्तमान कोन असे से ताहा जानि वर्तमान से स्थिति को निजो कंट्रोल रे आनी देले अर्थात पूर्व को मध्य बुझिबा यदि पूर्व को बुझी हे न थांता तबे वर्तमान को मध्य केबे हेले बुझी न थांता तेणु सर्वदा वर्तमान ऊपर फोकस रहिबा को हबो वर्तमान को जे कंट्रोल करि देला अर्थात पूर्व रो जहा वासना थिला ताहा मध्य ऑटोमेटिकली अंत होइ पारिला कारण पूर्व जदि थिबो पूर्व रो जदि डिस्पोजिशंस थिबो वर्तमान केबे हेले स्थिर होइ पारिबो नाही सो वेरी गुड सोशल मेसेज फॉर एवरीबॉडी मु कहे एई परि चिंता नॉर्मली आमे करू नाहा बिकॉज आमे भाबु पूर्व को गुटे अतीत रे जहा घटिचि एवं वर्तमान रे जहा घटिचि ताको सब को आमे पीस मिल रे देखु अलगा अलगा करि देखु किंतु सार केते सुंदर भाव रे से कहिले जे वर्तमान जहा किछि भी अछि तार पूर्व रो परिप्रकाश बट पूर्व को छाडी वर्तमान किछि नाही वर्तमान जदि स्थिर होइ गला वर्तमान जदि मन स्थिर होइ गला अर्थात पूर्व रो जे अवस्था मन रो थिला ताहा मध्य स्थिर होइ गला वेरी नाइस मैसेज तापरे आउटे भलो कथाटी सार कहिले जे ये जो इंद्रिय अमर अछि इंद्रिय अमर यंत्र दे आर आवर इंस्ट्रूमेंट्स ताको किमिति कंट्रोल करिबा मनरो अमर मन को नै मतलब से इंद्रिय गुडी को किपरि कंट्रोल हबो ता निर्धारित होइता यदि किंतु किंतु यदि आमे इंद्रिय रो यंत्र बनि जाओ तबे इंद्रिय तांक बाट रे आमकु आगो को नै जिवे यदि इंद्रिय द्वारा आमे यदि परिचालित हेबा ताहाले ए सांसारिक जगत रे आमे बांधी ते से लोक जे इंद्रिय द्वारा परिचालित से जणे अज्ञानी तेणु जे जाने जे तारो मन अछि गुटे शुद्ध मन अछि एवं से मन द्वारा अमर जहा भी पंचेंद्रिय अछि तहार मन द्वारा कंट्रोल हे पारिबो एवं मन को स्थिर करि पारिबो एवं मनर स्थिरता द्वारा इंद्रियर मध्य स्थिरता पाई पारिबो से वास्तव रे ज्ञान जे जहार मन अस्थिर से इंद्रिय को स्थिर किमिति करिबो तेणु इंद्रिय ऊपर जय हबा हबा को हेले मन ऊपर जय हबा को पड़ी मन को कंट्रोल करबा को पड़ी से आउटे भलो कथा टी कहिसेंती जे इंद्रिय
गोटे स्तर पर्यंत कार्यकारी हेबे एवं गोटे स्तर आसिला परे इंद्रिय थकी जीव से इंद्रिय रो जो शक्ति टा थिबो ता कमी जीव किंतु मन केबे थके नाही। सो एटी भी गोटे भल कथा टी आमे पाऊ द प्राइमेसी ऑफ द माइंड एवं मन रो शक्ति एपरी एते अधिक जे तारो टायर्डनेस बोली कौन सी विषय विश्राम थकवा यहपर जिन मन सहित जड़ी हम ना कि कथी रही मन को आम गोटे शुद्ध चेतना रूप से आम मन को केते स्थिर करि पारुचु केते स्थिर रखि पारुचु ताहा आम उपरे निर्भर करुचु। एवं आउ गोटे भल कथी सार कहिले जे ध्यान ध्यान रु ज्ञान एवं से ध्यान को नहीं जो मन थाए मनीषर से एवं दुर्योधन अर्जुन एवं श्रीकृष्ण को आनी से पुणी कहिले जे ध्यान अज्ञानी पाई बा अज्ञानी पाई ध्यान रो कौन सी स्थान न थाए जेपर दुर्योधन जे से भावुची सब बुझी से अज्ञान रे अछि किंतु सब बुझी से भावुचन तेणु से बापरी व्यक्तित्व ध्यान कौन सी स्थान ना किंतु अर्जुन जेहेतु से किसी जानवर इच्छा रखुं कि जानवापी ध्यान अति आवश्यकता रही तार प्रतीक रूप से अर्जुन को नहीं जो मैंने जिज्ञासु जो मैंने चाहवा को कि जानवाक चाहते से माने प्रथमे जहाँ भी से जानवाक चाहती ध्यान द्वारा ही संभव हो पाए एवं ताकू सिंबॉलिकली अर्जुन को सार देखिए एवं श्रीकृष्ण को से कहले कि से होती ध्यान रक्त एवं ये तीनोटी जो क्लासिफिकेशन करला परे तार कहले ज्ञान पाई कौन दरकार बा ज्ञान रो क्वालिफिकेशन कौन हबा आवश्यक किमिति आमे जानिबा जणे ज्ञानी की नुह तार कहले जे जहार मन ध्यान रत से ज्ञानी एवं श्रीकृष्ण ध्यान रत एवं ज्ञानी एवं ते सार आउ गोटे भल कथा टी कहले खाली ज्ञान रहिबा थियोरिटिकल ज्ञान जहार किछि कर्म रे यूज हो नाही बा जे ज्ञान कर्म रे परिप्रकाश हेउ नाही से ज्ञान थिबा जते नथिबा भी से कोन पे निज को जड़े ज्ञानी भाबुचि एवं जहाँ ज्ञान तार अच्छी से कर्म से ज्ञान को कर्म प्रयोग से विज्ञानी नुह से ज्ञानी हो पारती वास्तव में से ज्ञानी नुहति प्रथम द्वितीय थ से ज्ञान टी को जे विज्ञान परिवर्तन से वास्तव में ज्ञानी नुह जिमिति ज्ञान सिमिति कर्म होगा आवश्यक ज्ञान गोटे थी आम जाना गोटे जिनस भूल कौटा ठीक कौटा भूल ठीक र्ञान अच्छी किंतु आम करुवा अन्य एक जिनस से विज्ञानी नुहति से अज्ञानी वास्तव में से अज्ञानी ज्ञान थाई अज्ञानी एवं सार यही जिनस विषय बहुत मतलब आम को परिचित करे खाली जड़े थिटिकल नलेज जार अच्छी से निज को ज्ञानी बोली मन करती वास्तव में से नुहंती कारण जो ज्ञान तर अच्छी ठीक अच्छी से ज्ञान को केते दूर पर्यंत जीवन में प्रयोग कर ज्ञान सहित ज्ञान जीवन सहित किमी निजर कर्म सहित किपर से जड़ी पार्टी डिटरमिन करे वास्तव में से ज्ञानी की नुह जमी ज्ञान सेमती बचा आवश्यक आ जी ज्ञान जमीती आ बचे भी सेमती
से होचंती सत्तरे विज्ञानी आउ सार गोटे भल कथा कहले जे ए संपूर्ण जिनस भीतर हम गोटे जिनस देखिबा जे ज्ञान एवं कर्म मध्य संगति रहिबा से ही वास्तव रे ज्ञानी कारण जहाँ किछि भी तांकर ज्ञान अछि से निज कर्म रे प्रयोग करछ आ से ही विज्ञान। थैंक यू वेरी मच सर फॉर योर वेरी नाइस लेक्चर। इति कथा मु बुझिली आपनकर लेक्चर रो मु भाबुची हमर जे भी पार्टिसिपेंट्स थिले एई लेक्चर रो बहुत किछि कथा जानी थिबे आ इट वाज अ नाइस लेक्चर। आमे नेक्स्ट वेबिनार रे आमे भगवत गीता रो अष्टम चैप्टर सारंक ठु सुनिबा आशा करिबा आजर परी परवर्ती लेक्चर्स गुडी को मध्य बहुत सुंदर रहिबो। धन्यवाद। थैंक यू एवरीबॉडी सर। थैंक यू एवरीबॉडी। नाउ आई रिक्वेस्ट स्वर्णलता त्रिपाठी मैडम वोट ऑफ थैंक्स। नमस्कार समस्त को प्रणाम करछि मु स्वर्णा। आज बहुत भल लागिला षष्ठ सप्तम अध्याय को समस्या बहुत मैडम आपनकर आवाज सुभा जाउनी मैडम मैडम आपनकर वॉइस सुभा जाउनी ओह मैडम मैडम बधे आउट ऑफ लिंक हे गेले टिके वेट करी जीवा सर मैडम को पय कोला सर नमस्कार सर। थैंक यू फॉर योर गुड काइंड वर्ड्स। थैंक यू वेरी मच सर। Thank you very much, Kailash sir. Thank you everybody for attending this lecture. Madam Ankara, link ta kati jai chi. Promo sir to achanti. Sahi link re madam vote of thanks dei pari thante. Promo sir apana suni paru chanti. आपण को मध्य बहुत बहुत धन्यवाद मैडम आपण जो ही वेबिनार सीरीज की हेई परुची आ बहुत भल भाव रे हेई परुची तेनो बहुत आई थैंक द स्पीकर्स ऑर्गेनाइजर एंड द पार्टिसिपेंट्स फॉर ए वेरी नाइस इवेंट ऑर्गेनाइज्ड बाय चिन्मय मिशन पुरी। थैंक यू एवरीबॉडी। थैंक यू एवरीबॉडी। मीट यू अगेन कमिंग सैटरडे ऑन 27। Now the meeting is closed. Thank you, everybody.